हेलो भाई, स्वागत है आपका द पावर टेक्निकल चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ जैसे कि किसी किसी के टीवी पे किसी चैनल पे आवाज़ आनी बंद हो जाती है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि कस्टमर को कंप्लेंट करनी पड़ती है और डिश टीवी से किसी को बुलाना पड़ता है, तो वहाँ पे उनके पैसे लग जाते हैं। तो ऐसा केस मेरे सामने आया था, इसीलिए मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो इस केस में क्या होता है, हमारा जो भी प्रॉब्लम होती है टीवी के रिमोट से ही होती है, सेट टॉप बॉक्स के रिमोट से होती है। तो इसमें हमारा जैसे कि कोई भी हम चैनल अगर प्ले करते हैं और उस पर किसी चैनल पे तो हमारा आवाज़ आता है और किसी चैनल पे आवाज़ नहीं आती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 5.1 अगर आपका ऑन हो रखा है तो आपका किसी चैनल पे आवाज़ आएगी और किसी चैनल पे आवाज़ नहीं आएगी। तो उस चीज़ को आपको कैसे प्रॉब्लम जो है आपकी वो ठीक करनी है। और ऐसी प्रॉब्लम आती रहती हैं, बहुत सारी कंप्लेंट ओपन होती हैं और बहुत सारे लोगों के पैसे लग जाते हैं। बस इसी रिगार्डिंग के कि आपकी जो कंप्लेंट है, आपके 5.1 जो आप देख रहे हैं ये सराउंड ऑन हो जाता है गलती से, तो उस केस में आपके पैसे लग जाते हैं। तो इसको आपने हमेशा ऑफ करके रखना चाहिए। तो इसको आपने मेन्यू का बटन दबाना है। मेन्यू का बटन दबाने के बाद में माई डिश टीवी पे ओके करेंगे, लैंग्वेज पे ओके करेंगे और यहाँ पे 5.1 का ऑप्शन आपके पास आ जाता है। 5.1 का ऑप्शन पे आपने यस जो हो रखा है इसको नो कर देना है। नो के बाद में इसमें आपने बैक का बटन प्रेस कर देना है। तो बैक का बटन प्रेस करेंगे तो आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी वॉल्यूम से लेके किसी भी चीज़ से लेके आपके जैसे कि कुछ चैनल पे आवाज़ आती है, कुछ चैनल पे आवाज़ नहीं आती है, वो सारे चैनलों में आवाज़ आ जाएगी। और जो कि कुछ चैनल में आवाज़ आ रही थी, कुछ चैनल में आवाज़ नहीं आ रही थी, वो सारी प्रॉब्लम आपकी सॉर्ट आउट हो जाएगी इस वीडियो को देखने के बाद में, यह सेटिंग करने के बाद में। तो गाइस अगर आपके भी 5.1 साउंड अगर ऑन हो रखा है तो उसको फटाफट से बंद कर दें, नो कर दें, तो आपका जो भी है प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो ऐसे ये वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऐसी वीडियो हमेशा मैं लेके आते रहता हूँ, बस 2 मिनट की वीडियो। अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाना आपने। थैंक यू, टाटा, बाय बाय।